दोस्तों ये चोर खजूर चोराने आता है और खजूर तोड़ तोड़ कर बोरे में रख रहा होता है। तभी यह मलिक का शक होता है कि मेरे बगीचे में चोर तो नहीं। तभी ये मलिक बगीचे में आता है। तभी ये चोर बोरे में छुप जाता है। ये मलिक कहता है, अरे ये क्या चीज है। तभी देखने जाता है तो इसके नौकर कहता है, जी मालिक मुझे बुलाया है। तो इसका मालिक कहता है, सब के सब मेरे हवेली पर पहुंचो। तो ये सब आता है तो इसका मालिक कहता है, मेरे खजूर दिन पर दिन कम होते जा रहा है। सच सच बताओ कौन चोरी कर रहा है। तो इसका नौकर कहता है, कोई तो चोरी कर रहा है, चलो मालिक कल सुबह देखते हैं। तो ये चोर फिर से चोरी करने आता है। तो इसके साथ जो होता ना भाई साहब, उसे देखने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अब यह सब कोई मिलकर ये चोर को पकड़कर बहुत मारता है।